नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूँ शेरगढ़ के डैम के बारे में, जो कि दोस्तों वर्धा नदी पर बना हुआ है। दोस्तों यहाँ डैम हमारे घर से करीब 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है दोस्तों, जो कि अपने आप में एक अद्भुत दृश्य को समेटे हुआ है। तो यहाँ तक जाने के लिए आपको ग्राम कोंढर होते हुए उसके बाद ग्राम सालेढाना को पार करने के बाद में दोस्तों आप इस डैम तक पहुँच सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आने पर नेचर का एक बेहद ही खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलता है। दोस्तों आप यहाँ पर लोगों के द्वारा बनाए हुए मिट्टी से कच्चे मकानों को भी देख सकते हैं, जो कि अत्यंत ही सुंदर दिखाई पड़ते हैं। दोस्तों यहाँ डैम हमारे घर से करीब 3 से 4 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस डैम से शेरगढ़ गांव निकट ही स्थित है। इस डैम को शेरगढ़ का डैम भी कहते हैं। दोस्तों कुछ दूरी तक चलने पर ग्राम कोंढर होते हुए और इसके बाद ग्राम सालेढाना को पार करने के बाद यह डैम हमें दिखाई पड़ता है। दोस्तों डैम पर पहुंचने पर एक अद्भुत दृश्य की अनुभूति होती है। दोस्तों यह दृश्य हमें नेचर के बहुत ही करीब लेकर आता है। दोस्तों अभी इस डैम में लगभग 7 से 8 किलोमीटर तक पानी का ठहराव है। दोस्तों इस नदी पर बने हुए बांध की लंबाई करीब आधा किलोमीटर और इस डैम की चौड़ाई लगभग 1.5 से 2 किलोमीटर है। दोस्तों इस शेरगढ़ के डैम के पास में शेरगढ़ का किला भी स्थित है, जो कि हमें यहाँ से बेहद ही खूबसूरत दिखाई पड़ता है। दोस्तों यहाँ पर इस डैम से देखने पर नेचर का एक अद्भुत दृश्य देखने को मिलता है। ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ से घिरा हुआ है। यह डैम वर्धा नदी पर स्थित है। दोस्तों यहाँ शेरगढ़ किला, जो कि आप सामने देख सकते हैं, इस किले को राजा शेर सिंह ने बनवाया था। दोस्तों आप लोग सामने शेरगढ़ का किला देख सकते हैं। बादलों से निकलने वाली सूरज की रोशनी एक बेहद ही सुंदर दृश्य को बनाती है। इस बांध से हमें शेरगढ़ के किले का एक अद्भुत दृश्य दिखाई देता है, जो कि हमारे मन को पूरी तरह से आकर्षित करता है। दोस्तों इस डैम में पानी के ओवरफ्लो को निकालने के लिए
6 गेट लगे हुए हैं। दोस्तों यहाँ 6 गेट बड़े ही विशालकाय बने हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि मधुमक्खी ने अपना घर भी बनाया हुआ है। दोस्तों यहाँ पर फैली हुई पहाड़ियाँ एक अलग ही दृश्य बनाती है।